ताजा घडामोडींसाठी स्वाानंद न्यूजला सबस्क्राइब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा. उलाहस नगर वाहतूक विभागाने आचारसंहितेच्या नियमानुसार रात्रीच्या नाकाबंदीत केलेल्या कारवाईत 7 जण दारू पिऊन गाडी चालवत असल्याचं निष्पन्न झालं. त्यांना न्यायालयात हजर केलं असता त्यापैकी के दोन जणांनी दंड भरला तर 5 जणांची रवानगी आधारवाडी जेलमध्ये झाली आहे. मागील महिनाभरापासून लोकसभेची आचारसंहिता लागू झाली आहे या काळात उल्हासनगर वाहतूक विभागाने शहरातील प्रवेशद्वारांसह मुख्य चौकांमध्ये नाकाबंदी चालू ठेवली आहे या कारवाईमध्ये आतापर्यंत अष्ट्यात्तर जण हे दारू पिऊन गाडी चालवत असताना पकडले गेलेत उल्हासनगर वाहतूक शाखेचे वरिष्ठ पोलीस निरीक्षक अविनाश भामरे यांच्या मार्गदर्शनाखाली पोलीस निरीक्षक पोपट करडकर पोलीस कर्मचारी नाना आवाड भारत खांडेकर संजय बेंद्रे नितेश आरज यांच्या पोलीस पथकाने शनिवारी रात्री नाकाबंदी लावली होती सकाळी पाच वाजेपर्यंत चाललेल्या या नाकाबंदीत तब्बल सात जणांना मध्यधुंदा अवस्थेत गाडी चालवताना ताब्यात घेण्यात आलाय अभी इलेक्शन चालू है आचार संहिता चालू है और हमारी लगभग रोज़ नाकाबंदी चालू है चेकिंग चालू है व्हीकल की तो उसमें जो ड्रंक एंड ड्राइव करने वाले वो टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो जो मिल रहे हैं उनका ब्रेक एनालाइजर जो मशीन है अपना उसमें हम चेक करते हैं और जो पॉजिटिव आते उसके ऊपर 185 का केस करते हैं बाइक के ऊपर अगर चलाने वाला है तो उसको 185 एटी फोर व्हीलर रहेगा उसके ऊपर भी वन एटी फाइव का मोटर व्हीकल एक्ट का केस लगता है और जो बाइक के पीछे बैठा रहता है वो भी पिया आया पॉजिटिव आया तो उसको भी वन एटी एट का केस लगता है दोनों के ऊपर केस होता है तो उसमें अपना रेगुलर कार्रवाई चालू है इस साल में अभी तीन महीने में सेवेंटी नाइन केसेस हमने किए हैं और वो ज़्यादा से ज़्यादा करने की हमारी कोशिश है तो क्योंकि आपको मालूम रहेगा कि पिछले तीन महीना पहले एक एक्सीडेंट हो गया था दौ के गाड़ी चलाने का उसमें तीन लोग जगह पे एक्सपायर हो गए थे तो उसमें कंट्रोल लाने के लिए और एक्सीडेंट को कंट्रोल लाने के लिए हम वो कार्रवाई कंटिन्यू चालू रख रहे हैं उसमें दस हज़ार रुपया फाइन है कोई भी अगर दो के गाड़ी चलाता है तो दस हज़ार फ़ाइन है अभी आज सात लोगों को हमने हाजिर किया जिनके ऊपर केस बनी थी उसमें से सातों लोगों ने दस हज़ार रुपये भरने से आ, मतलब उनके पास पैसा नहीं था तो कोर्ट ने उनको जेल भेज दिया है तो मैं सब उल्लासनगर वासियों को इस माध्यम से आपके माध्यम से आह्वान करूंगा कि कोई भी शराब पी के गाड़ी ना चलाए खुद भी बचे और लोगों को बचाए को हमने सात लोगों को हमने कोर्ट में भेजा था जो पॉजिटिव थे उसमें से आ, सातों को कोर्ट ने जेल भेजने का ऑर्डर किया था लेकिन बाद में क्योंकि उनके पास दस हजार रूपया नहीं था तो उनमें से दो लोगों ने दस हजार भरने का कबूल किया है तो उनको दस हजार रूपया भर के कोर्ट रिलीज करेगी जो पांच लोगों ने नहीं भरा है उनको अभी जेल वारंट तैयार किया है कोर्ट ने वो आधारवाड़ी जेल जाएंगे आकाशवाण है स्वानंद मीडिया उल्लासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा